उत्तर भारत के एक छोटे से गांव में, जहां सरसों के खेत हवा के साथ झूमते थे, जहां शाम को मिट्टी की खुशबू दिल को सुकून देती थी, वहीं हर साल होली बड़े धूमधाम से मनाई जाती थी। ढोल की थाप, रंगों के बादल और बच्चों की हंसी। लेकिन इस साल सब कुछ अलग था। गांव के दो बड़े परिवारों के बीच पुराना झगड़ा फिर से बढ़ गया था। जमीन की एक छोटी सी बात अहंकार की बड़ी लड़ाई बन चुकी थी। गांव दो हिस्सों में बंट गया। लोग एक दूसरे के घर आना बंद कर चुके थे। बच्चों को सख्त मना था, उधर मत जाना। उसी गांव में रहता था 10 साल का एक मासूम बच्चा, आरव। उसका सबसे अच्छा दोस्त था रोहन, और रोहन उसी दूसरे परिवार से था। पहले दोनों साथ खेलते थे, साथ पढ़ते थे, साथ सपने देखते थे। अब दोनों के बीच दीवार खड़ी कर दी गई थी। हर शाम आरव छत पर खड़ा होकर रोहन के घर की तरफ देखता। उसकी आंखों में एक ही सवाल होता, क्या बड़ों की गलती से दोस्ती खत्म हो जाती है? होली से एक दिन पहले पूरा गांव अजीब सन्नाटे में था। न रंग खरीदे जा रहे थे, न ढोल की तैयारी हो रही थी, जैसे होली ने भी हार मान ली हो। आरव अपनी दादी के पास गया और बोला, दादी, होली तो बुराई को जलाने का त्योहार है ना, तो फिर हम अपनी दुश्मनी क्यों नहीं जला सकते? दादी ने उसकी आंखों में देखा और मुस्कुराकर बोली, कभी कभी बच्चों को ही बड़ों को रास्ता दिखाना पड़ता है। होली की सुबह आरव चुपचाप उठा, हाथ में एक छोटी सी पिचकारी और थोड़ा सा गुलाल। वो सीधे रोहन के घर पहुंचा। दरवाजा खुला। दोनों दोस्त आमने सामने थे। कुछ पल बस खामोशी। फिर आरव ने मुस्कुराकर कहा, बुरा ना मानो, होली है, और धीरे से रोहन के गाल पर गुलाल लगा दिया। अंदर खड़े बड़े लोग गुस्से में थे, लेकिन तभी रोहन हंस पड़ा। उसने भी रंग उठाया और आरव पर डाल दिया। दोनों बच्चों की हंसी पूरे आंगन में गूंज उठी। आसपास के बच्चे भी आ गए। रंग उड़ने लगे, हंसी फैलने लगी। धीरे धीरे बड़े लोग भी बाहर आए। कुछ पल के लिए सब चुप थे। फिर एक बुजुर्ग आगे बढ़े और दूसरे के कंधे पर हाथ रख दिया। बहुत हो गया, आज होली है। आंखों में नमी थी, लेकिन दिल हल्का हो चुका था। गले मिलते ही जैसे सालों की नाराजगी पिघल गई। गांव फिर से एक हो गया। शाम को जब होलिका दहन हुआ, आरव और रोहन साथ खड़े थे। आग की लपटें आसमान छू रही थीं। आरव ने धीरे से कहा, देखो, जैसे ये आग लकड़ी जला रही है, वैसे ही हमारी दुश्मनी भी जल गई। रोहन ने उसका हाथ कसकर पकड़ लिया। उस रात गुलाल सिर्फ चेहरों पर नहीं लगा था, दिलों पर भी लग चुका था। गांव फिर से रंगों से भर गया। होली सिर्फ रंगों का त्योहार नहीं है, ये अहंकार जलाने का त्योहार है। और कभी-कभी सबसे बड़ा बदलाव सबसे छोटे हाथों से आता है।